हेलो गाइस, ये फ़ोन पे बॉक्स है और इसकी चार्जिंग पिन टूट गई थी और काफ़ी रिपेयर करना है उसे। तो इसमें हमने एक चार्जिंग पिन न्यू डाली थी पहले, वो सेम चार्जिंग पिन ना मिलने के कारण पे वो दोबारा फिर से निकल गई। इसके लिए हम इसमें परमानेंट जुगाड़ करेंगे। इसमें हम एक्सटर्नल टाइप सी कनेक्टर लगा देंगे ताकि ये लॉन्ग लाइफ चले और ख़राब भी ना हो। इसमें हमें माइनस प्लस के 2 तार ही जोड़ने हैं, एक GND पे जोड़ देंगे, दूसरा प्लस पॉइंट पे जोड़ देंगे। हमारी चार्जिंग ओके हो गया, अब ये चार्ज होगा और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।